बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताएं कि आबदोज कंपनी ओशियन गेट ने लापता आबदोज टाइटन के मुसाफिरों की हलाकत का ऐलान कर दिया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक लापता आबदोज में मौजूद अफराद हलाक हो चुके हैं। ओशियन गेट की जानिब से कहा गया है कि उन्हें यकीन है टाइटैनिक देखने जाने वाले आबदोज के मुसाफिर अब नहीं रहे और हमें मुसाफिरों के खोने का बेहद अफसोस है। माहिरीन ने भी टाइटन के समंदर की तह में बैठ जाने का इम्कान जाहिर किया था। सयाहती आबदोज में मौजूद 5 अफराद में से 2 पाकिस्तानी 48 साल शहजादा दाऊद और उनके 19 साल बेटे सलमान भी शामिल हैं। इनका ताल्लुक पाकिस्तान के मुमताज कारोबारी ग्रुप दाऊद हरकुलेस कॉरपोरेशन से है। बहरे ओकियानूस में लापता आबदोज टाइटन की तलाश ताहाल जारी है। अमरीकी कोस्ट गार्ड कमांडर जॉन मैगर ने बताया कि टाइटैनिक की बाकियात से तकरीबन 1600 फुट की दूरी पर टाइटन का कुछ मलबा रिमोट कंट्रोल आबी गाड़ी की मदद से देखा गया था, जिसकी तहकीक की जा रही है। उन्होंने हादसे में हलाक अफराद के लवाहिकीन से इजहार ताजियत भी किया।